हेलो गाइस, खुशहाली यार। वेलकम बैक टू द चैनल, वेलकम बैक टू अनदर इंटरेस्टिंग वीडियो। और बहुत दिनों से ना इस चैनल में जो है बजट पीसी बिल्ड्स नहीं आया है। तो आज का वीडियो बजट पीसी बिल्डर्स के लिए, जो लोग बजट में पीसी बिल्ड करना चाहते हो और 2019 के गेम्स में यहाँ पे 1080p में यहाँ पे 60 FPS अचीव करना चाहते हो, वो भी एक बहुत ही अट्रैक्टिव प्राइस रेंज में, बहुत ही अग्रेसिव प्राइस रेंज में। तो आज का वीडियो उनको लिए है, क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग बिल्ड करने वाले ना ही 40,000 पीसी बिल्ड, ना ही 30,000 पीसी बिल्ड। आज के वीडियो में हम लोग बिल्ड करने वाले एक 35,000 रुपीज़ का पीसी बिल्ड। एंड ट्रस्ट में, ये वाला जो पीसी बिल्ड है ना, आपको सारे के सारे मॉडर्न ट्रिपल टाइटल्स में आपको यहाँ पे 60 FPS निकाल के दे देगा। एंड मतलब जो भी गेम यहाँ पे आप खेलना चाहते हो, सारे के सारे 2018 या फिर 2019 के टाइटल को यहाँ पे आप अल्ट्रा टू वेरी हाई प्रीसेट में या फिर वेरी हाई टू अल्ट्रा प्रीसेट में खेल सकते हो विद FPS ऑफ 60 FPS। तो यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे 35,000 पीसी बिल्ड में यहाँ पे आप कौन सा बेस्ट होता है, बेस्ट पार्ट्स यूज कर सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं यहाँ पे आपको एक बात बता दूं कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से भी यहाँ पे सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा लेना, ताकि आप हमारे कोई भी वीडियो मिस ना करो। और अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, लेट्स गेट स्ट्रेट इनटू इट। तो शुरुआत करते हैं हमारा प्रोसेसर से। तो यहाँ पे हमने प्रोसेसर में चूज किया है i3-9100F। और मेरा मानो ना, यहाँ पे अगर आप कोई 35,000 रुपीज़ में यहाँ पे कोई गेमिंग पीसी बिल्ड कर रहे हो तो इससे बेहतर सीपीयू कुछ हो ही नहीं सकता है। यहाँ पे इसका जो करंट मार्केट प्राइसिंग चल रहा है वो चल रहा है अराउंड 6,500 रुपीज़ से लेकर 6,600 रुपीज़ तक। और बात करते हैं इसका बेस फ्रीक्वेंसी के, वो है 3.6 GHz का, और ये टर्बो करता है अराउंड 4.2 GHz तक। और मेन बात कि यहाँ पे इसको टर्बो में चलाने के लिए यहाँ पे आपको कोई ओवरक्लॉकेबल मदरबोर्ड लेने का जरूरत नहीं है। एक बेसिक मदरबोर्ड आराम से काम कर जाएगा। बाकी यहाँ पे ये वाला सीपीयू है वो लेता है अराउंड 65 वाट का TDP। और ये वाला सीपीयू है ना, ये एक 4 कोर 4 थ्रेड का सीपीयू है, बट इसका जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस है ना वो बहुत ही बढ़िया है। एंड इसी वजह से ये वाला जो सीपीयू है वो बड़े से बड़े ग्राफिक कार्ड को भी आराम से संभाल लेता है। तो यहाँ पे बढ़िया सीपीयू है एक 35,000 पीसी बिल्ड के लिए। अभी हम लोग बढ़ते हैं मदरबोर्ड की तरफ। तो यहाँ पे हमने मदरबोर्ड में चूज किया है MSI का H310M मदरबोर्ड, जो कि इंटेल बेस्ड मदरबोर्ड है ऑब्वियसली। और ये इंटेल के सारे 8 जनरेशन या फिर 9 जनरेशन का प्रोसेसर को सपोर्ट करता है, नो मैटर i3, i5, i7 सारे के सारे प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। बट इन दिस केस यहाँ पे हम लोग यहाँ पे i3-9100F यूज करने वाले। तो मेरे हिसाब से ये वाला मदरबोर्ड जो है बहुत ही बढ़िया रहने वाला है इस बिल्ड के लिए। और ये वाला मदरबोर्ड आपको मिल सकता है Amazon से लाइक 4,100 रुपीज़ में या फिर 4,000 रुपीज़ में भी शायद से आपको मिल जाएगा। एंड ये एक बेसिक मदरबोर्ड है, 2 रैम स्लॉट के साथ आता है, USB 3.0 का सपोर्ट भी है इसमें। एंड बाकी सारी चीज़ जो बेसिक मदरबोर्ड में होता है वो सब दिया गया है। तो यहाँ पे H310M i5 के लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है, ऑल्सो इस बिल्ड के लिए भी बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। अभी रैम की बात करें तो रैम हम सभी को पता है यहाँ पे हम लोग कौन सा रैम यहाँ पे सजेस्ट करने वाले हैं, जो कि हमारा Corsair LPX DDR4 3000 मेगाहर्ट्ज़ का रैम। ऑब्वियसली ये रैम मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे इसका जो प्राइसिंग है बहुत ही डाउन हो चुका है। ये अभी आपको मिल सकता है 2500 रुपये का Amazon से, या फिर ऑफलाइन मार्केट में भी ढूंढोगे तो यहाँ पे आपको शायद से 2500 या फिर 2400 रुपये का भी देखने को मिल जाए। 2400 रुपये में 8 GB रैम 3000 मेगाहर्ट्ज़ का बहुत ही वर्थ इट डील है। तो इसलिए मैंने इस रैम को जो इस बिल्ड के लिए शामिल किया है। और जैसे कि ये एक सिर्फ गेमिंग पीसी बिल्ड है, या यहाँ पे आप स्ट्रीमिंग नहीं करोगे, यहाँ पे आप एडिटिंग नहीं करोगे, तो 8 GB रैम शुड बी इनफ फॉर दोज ऑफ योर नीड्स। एंड 3500 रुपये में यहाँ पे 16 GB एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। अभी हम लोग ग्राफिक कार्ड की बात करते हैं। तो यहाँ पे आप सब वंडर कर रहे हो या फिर सोच रहे होगे कि यहाँ पे GTX 1650 सुपर लॉन्च हो गया है, तो ऑब्वियसली मैं उसको रिकमेंड करने वाला हूँ। बट यू आर रॉन्ग इन दिस केस। यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूँ आप RX 580 8 GB के साथ जाएँ, जो कि आपको भी AMD कंप्यूटर से मिल सकता है अराउंड 15,000 के रेंज में। और ये MSI आर्मर वाला वर्जन है, तो बहुत ही बढ़िया लगेगा देखने में भी। और ये GTX 1650 सुपर से थोड़ा बहुत फास्टर है, और ये आता है GTX 1650 सुपर से डबल VRAM के साथ। मतलब कि यहाँ पे आपको GTX 1650 में यहाँ पे आपको 4 GB VRAM मिलता है, बट इसमें आपको 8 GB RAM मिलता है। तो यहाँ पे आप सारे के सारे गेम्स को जो है अल्ट्रा में खेल सकते हो बिना किसी दिक्कत के। जो सारे गेम्स जो है यहाँ पे अल्ट्रा टेक्सचर के लिए यहाँ पे 8 GB RAM मांगते हैं, तो वो सारे गेम्स को भी आप बिना किसी दिक्कत के इस ग्राफिक कार्ड के साथ खेल सकते हो। बात करते हैं FPS की, तो यहाँ पे ये वाला ग्राफिक कार्ड आपको सारे के सारे 2019 या फिर 2018 के गेम्स में यहाँ पे आपको सारे के सारे गेम्स में 50 to 60 FPS यहाँ पे आपको निकाल के दे देगा, डिपेंडिंग कि आप उसको हाई में खेल रहे हो या फिर वेरी हाई या फिर अल्ट्रा में खेल रहे हो। अभी पावर सप्लाई की बात करते हैं। यहाँ पे जैसे कि हमने RX 580 चूज किया है, और उसी के साथ साथ यहाँ पे i3-9100F चूज किया है। तो यहाँ पे 500 वाट पावर सप्लाई जो है बहुत ही जरूरी है। बट यहाँ पे एंटेक ने जो है एक नया सीरीज का पावर सप्लाई यहाँ पे लॉन्च कर दिया है, और AMD कंप्यूटर से ढूंढते ढूंढते मेरे को ये वाला पावर सप्लाई के बारे में पता चला। तो ये है एंटेक का एटम सीरीज का पावर सप्लाई। और इस स्पेसिफिक बिल्ड के लिए मैं आपको सर्च करूंगा एंटेक एटम V550 पावर सप्लाई, जो कि आता है अराउंड 2000 रुपये के रेंज में। 2000 रुपीज़ में यहाँ पे आपको 550 वाट का पावर सप्लाई मिल रहा है। तो यहाँ पे मेरे को लगा काफ़ी अच्छी डील है। और एंटेक जो है मतलब काफ़ी अच्छा ब्रांड है अभी इंडिया में, तो मेरे हिसाब से काफ़ी वर्दी होने वाला है ये वाला पावर सप्लाई। एंड आपके काफ़ी सारे पैसे भी बचा सकते हैं ये वाला पावर सप्लाई विद अ बिगर वोटेज। अभी हम लोग फाइनली स्टोरेज डिवाइसेस की बात करें, तो यहाँ पे हमने हार्ड ड्राइव में चूज़ किया एक 1 TB
ये वाला हार्ड ड्राइव जो कि आपको सिगरेट का 12 कूड़ा वाला देखने को मिल जाएगा अमेजोन से, और ये आपको कॉस्ट पड़ जाएगा अराउंड 3000 रुपीज़ या फिर 2900 रुपीज़ में यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। ऑफलाइन स्टोर से या फिर अमेजोन से लेते हो तो यहाँ पे आपको 3000 रुपीज़ का कॉस्ट पड़ेगा, और मेरे हिसाब से 1 TB शुड बी इनफ। और अगर SSD की बात करते हैं तो यहाँ पे हमने SSD में कुछ भी चूज़ नहीं करा है, क्योंकि वो जो छोटा सा चीज़ है और लाइक 1500 से 1600 रुपये का यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, तो वो आप बाद में भी ऐड कर सकते हो। बट मेरा रिकमेंडेशन ये है कि जब भी आपको पैसे मिले आप ऐड कर लेना। और अगर आपको SSD के लिए कोई सजेशन चाहिए तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा क्रूशियल का 120 GB वाला 3D NAND फ्लैश SSD, जो कि मतलब नॉर्मल SSD से काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, एंड ये आता है अराउंड 1700 रुपये के रेंज में। देखने में भी काफ़ी बढ़िया लगता है, क्लीन लुक है, एंड ये एक 3D NAND फ्लैश ड्राइव है, तो बहुत ही बढ़िया आपको परफॉर्मेंस मिल जाएगा इस SSD से। अभी फाइनली हम लोग कैबिनेट की बात करते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको कोई पर्टिकुलर कैबिनेट रिकमेंड नहीं करूँगा, आप अपने हिसाब से कोई भी चूज़ कर सकते हो 2000 रुपये की रेंज में। और अगर आपको थोड़ा बहुत पैसे बचाने हैं तो यहाँ पे आप लोकल स्टोर से 1500 या फिर 1000 रुपये का कैबिनेट उठा सकते हो। बट अगर आपको थोड़ा बहुत लुक्स भी चाहिए तो यहाँ पे आप 2000 रुपये यहाँ पे कैबिनेट में डाल सकते हो। 2000 रुपये आपके पास है, उससे आप SSD लोगे या फिर कैबिनेट लोगे वो आपके ऊपर डिपेंड है। दोनों ही मतलब अगर आप थोड़ा बहुत कम ले लोगे तो दोनों में ही कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। गेम के FPS आपको सेम टू सेम मिलेंगे। तो यही था पूरा पीसी बिल्ड गाइज। यहाँ पे अगर आप इसी पीसी बिल्ड को फॉलो करते हो देन आई कैन अश्योर यू दैट यहाँ पे आपको सारे के सारे गेम्स में, नो मैटर आप उसको हाई में खेल रहे हो अल्ट्रा में खेल रहे हो, यहाँ पे आपको 60 FPS आराम से मिल जाएगा। एंड 1650 करके यहाँ पे रोना धोना बंद करो यार, क्योंकि 1650 से RX 580 बहुत ज़्यादा बेटर है। और यहाँ पे SSD करके भी रोना बंद करो, क्योंकि SSD जो है आप बाद में लगा सकते हो, छोटा सी चीज़ है और काफ़ी कम प्राइस में आता है, तो पैसे इकट्ठा कर लो और बाद में लगा लेना। एंड दैट वाज इट। अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके भी बताना कि ये वाला वीडियो कैसा लगा, और गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब करना ऐसे क्वालिटी कंटेंट्स लिए, क्योंकि मैं इसी तरीके का वीडियोस लेके आता रहता हूँ हर दिन या फिर हर 2 दिन में एक। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और मैं आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में मिलता तब तक लिए बाय बाय।